एक घने जंगल में नन्ही सी चिड़िया रहती थी। उसका नाम था चुन्नी। चुन्नी बहुत खुश मिजाज और मेहनती थी। हर सुबह सूरज निकलते ही वो उड़ती, दाने चुगती और अपने घोंसले के लिए तिनके जुटाती। एक दिन जंगल में आग लग गई। सारे जानवर डर कर भागने लगे। चुन्नी ने देखा कि उसका घोंसला और बाकी जानवर खतरे में हैं। वह पास की नदी में गई, अपनी छोटी चोंच में पानी भरकर आग पर डालने लगी। जानवरों ने हंसकर कहा, इससे क्या होगा? चुन्नी बोली, अगर सब मिलकर कोशिश करें तो कुछ भी नामुमकिन नहीं। चुन्नी की कोशिश देखकर बाकी जानवर भी मदद करने लगे और धीरे धीरे आग बुझ गई।